आप कुत्तों की वकील हो? हाँ, मुझे बहुत पसंद है कुत्ते? जी। कुत्ते को रोटी देने से मनाही नहीं है। हमारे यहाँ तो जब तुम पैदा नहीं थी, कुत्तों की वकील। पर सबका विधान है। आप चप्पल पहनती हो? जी पाँव में कि सिर पे? सिर पे पहन। सॉरी पैर में इसीलिए पहनते कुत्तों हैं। की वकील बनी हो।